दोस्तों ये है 200 साल हांगकांग का सबसे पुराना खतरनाक पहेली और इस पहेली का खास बात है कि इस दोनों मेटल को एक दूसरे से अलग करना है। बहुत सारे लोग देखते ही कंफ्यूज हो जाएंगे और हार मान जाएंगे और कुछ ना समझ लोग मेटल को जैसे तैसे करके अलग करने का प्रयास करें, लेकिन ऐसे करने पर यह पहेली कभी सॉल्व नहीं होगा। इस पहेली को सॉल्व करने के लिए पेशेंस और तेज दिमाग का होना बेहद जरूरी है। तो आइए समझते हैं कि इस पहेली को कैसे सॉल्व करें, लेकिन वो देखने से पहले छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट लाल दिल भेज देना। दोस्तों इस पहेली को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इस मेटल को इस एंगल पर लाकर अंदर की तरफ पुश करना है। उसके बाद मेटल को पकड़ के रोटेट करना है कुछ इस प्रकार, और ये पहेली बड़े ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा।